गुड मॉर्निंग। पता नहीं आप मेरा आवाज़ सुन पा रहे हो कि नहीं, क्योंकि थोड़ा सा ना मेरा मोबाइल में प्रॉब्लम हुआ है और मतलब वीडियो करने से ना साउंड बहुत कम आते हैं। तो वैसे तो मेरा गला भी ख़राब है फॉर कोल्ड एंड कफ के लिए। सो आई थिंक आप मुझे सुन पा रहे हो। सो देखो यहाँ पे मैं कटोरी ली हूँ और अभी पता नहीं कितना कफ हो सकेगा, मेरे से निकलेगा कि नहीं निकलेगा पता नहीं, क्योंकि मेरे को ज़्यादा कफ है नहीं। ठीक है, तो चलो फिर भी ट्राई करती हूँ। ठीक है, आप गौर से देखोगे ना, मुझे रेड टाइप का कफ निकल रहा है। पता नहीं, आई डोंट नो किसके लिए निकल रहा है, रेड एंड ग्रीनिश टाइप का कप। रेड एंड ग्रीनिश कफ निकल रहा है, शायद गला में बहुत ज़्यादा कफ है इसीलिए, मगर उतना पता नहीं चल रहा, सर्दी का तौर से आ रहा सब। मेरा गाल उन सब फूल चुका है ठंडे की वजह से, देख सकते हो। कफ नहीं बोल के फिर भी कफ बहुत निकला। सर्दी थी मेरे को रात भर, मतलब लेफ्ट नाक पहले बंद था, फिर राइट नाक, ऐसा करते करते रात भर मतलब सोए हैं। और नाक बंद करने से ना गाइस बहुत बहुत बेकार लगता है। फिर भी कफ बहुत निकला, देख सकते हो यहाँ, ये सबसे मोटा कफ है, रेडियस टाइप का, खुद देख सकते हो। अब तो नहीं होगा लग रहा है, इतना कफ था हम निकाल दिए। पहले मेरा गला का आवाज़ सुन सकते हो, अभी मेरा गला का आवाज़ सुनते हो, कितना क्लियरिटी नजर मतलब सुनाई दे रहा है ना। ठीक है, और भी निकला। बहुत गर्मी बहुत है गाइस, यहाँ पे 42-43 डिग्री रहता है दिन भर में। तो सुबह थोड़ा सा मतलब 8-9 बजे तक ठीक रहता है, फिर मतलब शाम में 8-9 बजे तक। ये लास्ट कप था,
आप देखो इतना भी फिर भी हो गया है, अब तो है नहीं मेरा गला में, देखो, और बहुत ही कफ निकाल दिए हैं। चलो हम आपको बैक कैमरा करके दिखाती हैं, ठीक है। देखो प्लस कर देती हूँ, देखो आई थिंक आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। सो थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग।